हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं बोट। बच्चों, अगर आपको बोट नहीं आता तो बोट और आपको क्राफ्ट नहीं आता तो हमारे चैनल से आप सीख सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फ्रेंड्स, आप कौन सा भी पेपर ले सकते हैं। हमें कलर चूज करना है। कौन सा वाला। हाँ फ्रेंड्स, ये कलर अच्छा लग रहा है तो सो लेट गेट स्टार्टेड। फ्रेंड्स, हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मेरा कैमरा सीधा रखना है मुझे। सो वीडियो के एंड तक देखना। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो अब हम बच्चों, तो आज हम बनाने वाले हैं बोट। बोट आपको पहले ऐसा फोल्ड करना है। देखो, पहले से देख सकते हो फ्रेंड्स, फोल्ड करना है आपको, फिर और एक ऐसे फोल्ड करना है। समझ में आया फ्रेंड्स कैसा? चलो मैं आपको फिर से बता देती हूँ। देखो बच्चों, अब ऐसे करके इसको ऐसे करना है, इसके बाद इसे ऐसे करना है, तो फिर ऐसे फ्रेंड्स देखो, ये ऐसा हो गया ना स्क्वायर। See like that white square. So we have to take one leaf. मतलब एक इसका ऐसा पत्ता लेना है हमें। रुको, एक पत्ता लेने के बाद इसे करेक्ट इसके ऐसा करना है। वेट फ्रेंड्स, अब ऐसे हो गया बच्चों। ऐसे होने बाद फ्लिप ओवर होता है। फिर फ्रेंड्स ऐसे हो गया, फ्लिप इट ओवर। सो नेक्स्ट फ्लिप, सो नेक्स्ट इट। आपको ऐसे फिर घुमाना है। फिर इतने कितने थे और इधर पे कितने बच्चे थे ना फ्रेंड्स, उसे ऐसे पकड़ के ऐसे। बच्चों समझ में तो आ रहा है ना? इसे ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है। सो फ्लिप ऐसे हो जाता है। सो नेक्स्ट स्टेप, फिर हमें ऐसे पकड़ कर open from the top, turn it upside down, press the down diamond format. Okay friend, okay बच्चों। So आप ऐसे कर सकते हैं। सो ऐसे करो, ऐसे देखो ऐसा रहता। इसको ऐसे पकड़ना है, फिर ऐसे करना है फटाक से ऐसे हो गया। और हुए बाद में आपको करना है ऐसे ऐसे पकड़ना है, ऐसे पकड़ना है इसको। देखो फ्रेंड्स, ऐसे बच्चों देखो, इसे ऐसे खोलना है। खोले बाद रुक जाओ, खोले बाद देखो बच्चों, हाँ तो हमारी बन गई है बोट। अब हम चलेंगे पानी में। सुर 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 सुर। ओ मेरी बोट जा रही है। टाटा। सो फ्रेंड्स, यहीं पर हमारा वीडियो खत्म होता है। लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब का बटन ऐसे होता है और बेल आइकन को भी दबा देना। बाय बाय फ्रेंड्स, बाय बाय।